नमस्कार प्यारे बच्चों। आज हम अपने बिजनेस स्टडीज़ 12th क्लास में चैप्टर नंबर 1 नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट का टॉपिक कोऑर्डिनेशन के बारे में पढ़ेंगे। और इस टॉपिक में हम जो कोऑर्डिनेशन होता है उसके फीचर्स क्या क्या हैं, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, इसके बारे में पढ़ेंगे। ये हमारा इस चैप्टर का फर्स्ट चैप्टर की हमारी लास्ट वीडियो है। इसके बाद हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो कोऑर्डिनेशन के बारे में इसकी सबसे पहले हम डेफिनेशन पढ़ेंगे, फिर इसके फीचर्स देखेंगे। फीचर्स के बाद इसके कुछ डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन आपको मैं दिखाऊंगा। देन उसके बाद इंपॉर्टेंस के बारे में पढ़ेंगे। फिर लास्ट में मैं आपको केस स्टडी दूंगा जिसको आपको सॉल्व करना होगा और उसके आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में देने होंगे। चलिए तो इसकी हम डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं कि हमारी क्या डेफिनेशन होती है कोऑर्डिनेशन की। जैसे कि आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, कोऑर्डिनेशन इज द प्रोसेस बाय विच अ मैनेजर सिंक्रोनाइज, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको भी मैं एक्सप्लेन करूंगा, द एक्टिविटीज ऑफ डिफरेंट डिपार्टमेंट इज नोन एज कोऑर्डिनेशन। यानी कोऑर्डिनेशन क्या है? कोऑर्डिनेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें हम जो डिफरेंट मैनेजर्स होते हैं डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट में हमारे कंपनी में, जैसे हमें पता है कि हमारी फर्म में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो उन डिपार्टमेंट्स में हमारे बहुत सारे मैनेजर्स होते हैं। हर डिपार्टमेंट को लीड करने वाले हमारे मैनेजर्स होते हैं। तो उन मैनेजर्स की डिफरेंट एक्टिविटीज़ होती हैं। मान लीजिए सेल्स मैनेजर है तो उसकी सारी एक्टिविटीज़ सेल्स को लेकर होंगी। अगर कोई हमारा परचेज मैनेजर है तो उसकी सारी एक्टिविटीज़ परचेज को लेकर होंगी। कोई मार्केटिंग मैनेजर है तो उसकी सारी एक्टिविटीज़ मार्केटिंग को लेकर होगी। तो उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो अलग अलग डायरेक्शंस में ना जाने लगें। उनकी जो वर्क का जो तरीका है वो अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग सही ना हो जाए और फर्म के लिए उसके नुकसान ना मिलने लगे। इसके लिए उन सबकी एक्टिविटीज़ को, उन सारी एक्टिविटीज़ को हमको सिंक्रोनाइज यानी कि इकट्ठा करके रखना पड़ता है। और इकट्ठा करके ही हमें एक साथ मिलके ही हमें आगे बढ़ना पड़ता है। हम जब एक साथ सारी एक्टिविटीज़ करते हैं यानी सबको एक साथ मिलाते हैं और उसके बाद आगे आगे धीरे धीरे बढ़ते हैं तो उस प्रोसेस को हम कोऑर्डिनेशन कहते हैं। कोऑर्डिनेशन के लिए जो हिंदी वर्ड यूज़ किया जाता है उसको हम कहते हैं समन्वय। तो इसके आगे लाइन लिखी हुई है, कोऑर्डिनेशन इज द फोर्स दैट बाइंड्स ऑल द अदर फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। यानी मैनेजमेंट के बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। मैनेजमेंट के 5 फंक्शंस हैं जिसको हम POSDC के नाम से याद रखते हैं। प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। POSDC यानी प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। इन सारे जो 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 सारे ये फंक्शंस हैं मैनेजमेंट के, इनको एक साथ जोड़ने वाली जो फोर्स है उसको हम कोऑर्डिनेशन कहते हैं। तो ये हमारी डेफिनेशन थी कोऑर्डिनेशन की। बार बार पढ़िए इसको, आपको समझ में आ जाएगी। ध्यान से वीडियोस देखें और बार बार इसको देखें तो आपको सारा कंसेप्ट क्लियर होगा। नेक्स्ट चलते हैं इसके फीचर्स ऑफ कोऑर्डिनेशन पे। फीचर, किसी भी चीज़ के अगर फीचर हम बताते हैं तो फीचर्स का मतलब है कि वो किन चीज़ों से पहचाना जाता है। जैसे किसी की हाइट लंबी है तो यानी कि वो क्या है, उसका फीचर है। कोई अगर ब्राइट कलर का है तो उसका वो फीचर है। ऐसे ही कोऑर्डिनेशन का क्या है, कोऑर्डिनेशन के ऐसे कौन से फीचर्स हैं जिनसे हम उसको पहचानते हैं कि ये कोऑर्डिनेशन का वर्क हो रहा है या नहीं हो रहा। जैसे कोऑर्डिनेशन, फर्स्ट पॉइंट दिया हुआ है फीचर में, कोऑर्डिनेशन इंटीग्रेट ग्रुप एफर्ट्स। हमें पता है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ और बहुत सारे डिपार्टमेंट काम करते हैं। हर डिपार्टमेंट के अपने एम्प्लॉयज़ होते हैं। तो अगर हर डिपार्टमेंट के हेड और उसके एम्प्लॉयज़ अपने अकॉर्डिंग काम करने लगेंगे अपने अपने डिपार्टमेंट के लिए, तो वो बेस्ट काम कर रहे होंगे। लेकिन हो सकता है कि अपने डिपार्टमेंट के लिए उनका बेस्ट फर्म के लिए वर्स्ट बन जाए। यानी हो सकता है कि एक डिपार्टमेंट की ग्रोथ हो लेकिन फर्म की ग्रोथ ना हो। तो इसीलिए हमारे लिए ज़रूरी होता है कि हमें कोऑर्डिनेशन करके रखना पड़ता है पूरी फर्म के साथ। यानी बाकी डिपार्टमेंट के साथ भी हमारा कोऑर्डिनेशन बना रहे। तो इसीलिए जो कोऑर्डिनेशन होता है वो क्या करता है, ग्रुप एफर्ट्स, यानी कि जितने भी ग्रुप्स हमारी फॉर्म में वर्क कर रहे हैं उनके सबके ग्रुप
के एफर्ट्स को इंटीग्रेट यानी कि एक साथ रखने का काम कोऑर्डिनेशन करता है। तो कोऑर्डिनेशन इंटीग्रेट ग्रुप एफर्ट। सेकंड पॉइंट बता रहा है एंश्योर यूनिटी ऑफ कमांड। कोऑर्डिनेशन में हम देखते हैं कि सारी एक्टिविटीज़ हमारी एक साथ जुड़ी रहें, एट लास्ट में हमें फर्म का ऑब्जेक्टिव अचीव होना चाहिए, फर्म का एम अचीव होना चाहिए। तो उस एम को अचीव करने के लिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अपने जो हमारे वर्कर्स हैं और जो हमारे डिफरेंट डिपार्टमेंट वर्क कर रहे हैं फर्म में, उन सबको एक एक जैसी कमांड दें, यानी यूनिटी ऑफ कमांड रखें। अपनी कमांड देने की जो मतलब हमारा जो कमांड हम दें अपने ऑर्गेनाइजेशन के फर्म्स, अपने ऑर्गेनाइजेशन के डिपार्टमेंट को, तो उसमें यूनिटी होनी चाहिए। कभी भी ऐसा ना हो कि हम किसी एक डिपार्टमेंट को अलग कमांड दे दें, किसी दूसरे को अलग कमांड दे दें। तो अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में सारे डिपार्टमेंट्स को सेम कमांड दी जा रही है, तो हम देखेंगे कि उस फॉर्म में क्या है, कोऑर्डिनेशन है। तो कोऑर्डिनेशन ही ये निश्चित करता है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में यूनिटी ऑफ चाहिए, यानी सभी प्रकार के निर्देश सभी को समान रूप से दिए जाएं। कहीं ऐसा ना हो कि किसी एक डिपार्टमेंट को कोई दूसरा टारगेट दे दें, किसी एक डिपार्टमेंट को कोई दूसरा टारगेट दे दें। यदि ऐसा होता है तो उस केस में हमारे जो फॉर्म में कोऑर्डिनेशन नहीं हो रहा होगा, उस फॉर्म में हमारे कोऑर्डिनेशन नहीं है। हमें चाहिए कि हमारी फॉर्म में कोऑर्डिनेशन हो। तो कोऑर्डिनेशन हो, इसको चेक करने के लिए हमारे पास क्या तरीका है कि हम देखेंगे उसमें यूनिटी ऑफ कमांड है या नहीं है। सेकंड पॉइंट है, थर्ड पॉइंट है इसमें हमारा कॉन्टिन्यूस प्रोसेस। कॉन्टिन्यूस प्रोसेस का मतलब होता है कि कोऑर्डिनेशन जो प्रोसेस है ये लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, सतत प्रक्रिया है। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि कोऑर्डिनेशन का वर्क अब हमने किया तो अब हमें रेस्ट मिल जाएगा, यानी कि अब हमें उसका वर्क नहीं करना पड़ेगा क्योंकि हम उस वर्क को कर चुके हैं। ऐसा नहीं है। हमें अगर कोऑर्डिनेशन करना है तो हमें पूरी यूनिटी हमें पूरी फॉर्म को एक साथ मिला के रखना होगा। पूरी फॉर्म में हमें लगातार इस प्रोसेस को करते रहना पड़ेगा। अगर किसी भी टाइम पे हमने कोई भी चूक करी या ढील बरती तो क्या होगा कि तुरंत हमारी फॉर्म से कोऑर्डिनेशन गायब हो जाएगा और सारे डिपार्टमेंट के जो सारे के सारे जो डिपार्टमेंट है वो अपने डायरेक्शन में तो बेस्ट वर्क कर रहे होंगे, लेकिन हो सकता है वो फर्म के लिए वर्स्ट वर्क हो रहा हो। तो हमें चाहिए कि हमारा जो कोऑर्डिनेशन हो वो कॉन्टिन्यूस हो। इसीलिए कोऑर्डिनेशन का ये फीचर है कि ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। इसमें कभी भी काम करके, कोऑर्डिनेशन को करके हम ऐसा नहीं कह सकते कि अब हमारा काम पूरा हो गया। ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। आगे चलते हैं। कोऑर्डिनेशन इज अ परवेसिव फंक्शन। परवेसिव को हिंदी में एक वर्ड याद रखिए, सर्वव्यापक। सर्वव्यापक का मतलब है जो सभी जगह पाया जाता है। कोऑर्डिनेशन एक ऐसा फीचर है, कोऑर्डिनेशन एक ऐसा कंपोनेंट है हर मैनेजमेंट का, हर फर्म का, हर इंस्टीट्यूशन का, जो हर इंस्टीट्यूशन में पाया जाता है। चाहे हमारा कोई इंस्टीट्यूशन बड़ा इंस्टीट्यूशन, लार्ज इंस्टीट्यूशन हो, चाहे कोई छोटा इंस्टीट्यूशन हो, चाहे हमारी ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट मेकिंग हो, चाहे नॉन प्रॉफिट मेकिंग हो, हमारा जो कोऑर्डिनेशन का फीचर है वो परवेसिव है, हर जगह पाया जाता है। कोऑर्डिनेशन हर जगह होता है तभी कोई फॉर्म ग्रो करती है। अगर किसी फॉर्म में भी अगर किसी भी फॉर्म में अगर ऐसा होता है कि वहाँ पे कोऑर्डिनेशन नहीं है तो वो लॉन्ग टर्म में चल के वो फॉर्म ग्रो नहीं कर सकती। यानी ये जो फीचर हमने पढ़ा, कोऑर्डिनेशन इज अ परवेसिव फंक्शन, इसका मतलब है कि कोऑर्डिनेशन समन्वय क्या है, समन्वय है हमारा सर्वव्यापक। सर्वव्यापक से मतलब जो सभी जगह पाया जाता है, यानी जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, छोटी ऑर्गेनाइजेशन, प्रॉफिट मेकिंग, नॉन प्रॉफिट मेकिंग, सभी ऑर्गेनाइजेशन में अवेलेबल होता है और इस फंक्शन को हमें प्ले करना पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है हमारा, कोऑर्डिनेशन इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल मैनेजर्स। कोऑर्डिनेशन जो है ये सभी मैनेजर्स, जितने भी डिपार्टमेंट्स के मैनेजर हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये उनकी एक एसेंशियल ड्यूटी है कि हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशन में बाकी सारे डिपार्टमेंट्स के साथ भी कोऑर्डिनेशन करके रखना है। परचेज मैनेजर ये सोच सकता है कि मैं तो अपने डिपार्टमेंट को बहुत अच्छा चला रहा हूँ, लेकिन मुझे सेल्स डिपार्टमेंट से बातचीत करने की क्या ज़रूरत है। या सेल्स मैनेजर ये कह सकता है कि मैं तो अपनी फर्म की बहुत अच्छी बिक्री करवा रहा हूँ, मुझे मार्केटिंग मैनेजर से बातचीत करके क्या करना।
तो ऐसा नहीं है। जितने भी मैनेजर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में पाए जाते हैं, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में है, उनकी ये एसेंशियल ड्यूटी है कि ऑर्गेनाइजेशन के बाकी सारे मैनेजर्स और बाकी सारे डिपार्टमेंट के साथ वो कोऑर्डिनेशन क्रिएट करें। उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनकी एसेंशियल ड्यूटी है। तो ये कोऑर्डिनेशन का एक फीचर है। लास्ट पॉइंट इसमें आ रहा है, कोऑर्डिनेशन इज अ डेलिब्रेट फंक्शन। डेलिब्रेट का मतलब होता है जानबूझकर किया जाने वाला कार्य। यानी कोऑर्डिनेशन ऐसा नहीं है कि अपने आप हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि हमने कोई फॉर्म स्टार्ट करी, उसमें डिफरेंट डिपार्टमेंट बना दिए, 5 डिपार्टमेंट रहे हैं, और ऐसा नहीं है कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में कोऑर्डिनेशन अपने आप बन जाएगा। हमें कोऑर्डिनेशन सारे मैनेजर्स और सारे टॉप लेवल को मिलके ऑर्गेनाइजेशन में क्रिएट करना पड़ता है, तभी हमारी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो सक्सेसफुल होती है और ऑर्गेनाइजेशन लॉन्ग टर्म में चल के ग्रोथ करती है। होप सो आपको अभी तक का जो टॉपिक मैंने बताया है वो समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो वीडियो को बार बार देखिए और सारे पॉइंट्स की एक्सप्लेनेशन को ध्यान से सुनिए। अगर आपने ये सारी वीडियो ध्यान से सुन ली, 6 मार्क्स का क्वेश्चन और या 5 मार्क्स का क्वेश्चन रिपीटेडली कई सालों से, 3 से 4 सालों से लगातार ये हमारे बोर्ड के सीबीएसई के पेपर में आता रहा है। अभी तक मैंने आपको कोऑर्डिनेशन की डेफिनेशन बताई है और उसके 6 फीचर्स के बारे में आपको बताया है। एक आपको डायग्राम दिखाऊंगा जहां से आपको ये समझ में आएगा कि कोऑर्डिनेशन किस प्रकार से होता है। एक ग्राफिकल डायग्राम है। ये आपका जो डायग्राम स्क्रीन पे शो हो रहा है, इस डायग्राम में एक बॉस है और उसके 4 एम्प्लॉयज़ हैं। हो सकता है कि 4 एम्प्लॉयज़ उसके 4 डिपार्टमेंट के हेड हों। सारे के सारे जितने भी ये चारों डिपार्टमेंटल हेड हो सकते हैं, ये बॉस की बात को बहुत ध्यान से सुन रहे हैं और सारे एक दूसरे से मिलके काम करने के लिए तैयार हैं, ताकि उनकी लॉन्ग टर्म में ग्रोथ जो है वो धीरे धीरे बढ़ेगी। देखिए यहाँ पे आपको बार डायग्राम के थ्रू दिखाया गया है कि जब ये सारे मिलके काम कर रहे हैं, तो मिलके काम करने से क्या फ़ायदा हुआ, ग्रोथ कंसिस्टेंटली इंक्रीज हुई है, धीरे धीरे बढ़ती चली गई और लास्ट में उनकी ग्रोथ में बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है। यानी जब किसी ऑर्गेनाइजेशन में सभी एम्प्लॉयज़, सभी मैनेजर, सभी डिपार्टमेंट कोऑर्डिनेशन के साथ वर्क करते हैं, तो उस डिपार्टमेंट की, उस ऑर्गेनाइजेशन की लॉन्ग टर्म में ग्रोथ निश्चित होती है और वो लगातार ग्रोथ करते हैं। एक वीडियो अभी आपको एक फ़ोटो, एक इमेज और दिखाऊंगा, स्क्रीन पे देखेंगे आप। यहाँ पे देखिए कितने सारे जो जितने भी सारे एम्प्लॉयज़ हैं, ये सारे हैप्पी हैं और अपने बॉस की बात को बहुत ध्यान से देख रहे हैं, बहुत ध्यान से सुन रहे हैं। और इनकी ऑर्गेनाइजेशन में हैप्पीनेस इसी वजह से है क्योंकि ये सारे डिपार्टमेंट, ये सारे जो एम्प्लॉयज़ हैं, ये मिलके काम करते हैं, कोऑर्डिनेशन के साथ काम करते हैं। अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन, वो ऑर्गेनाइजेशन गुड एनवायरनमेंट अपने एम्प्लॉयज़ और अपने वर्कर्स को देगी, जिसकी वजह से लॉन्ग टर्म में निश्चित ही ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ग्रोथ करेगी। अगर आप अपने एम्प्लॉयज़ को अच्छा एनवायरनमेंट नहीं देते हैं, तो आपकी शॉर्ट टर्म में तो ग्रोथ हो सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपकी ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ होना इम्पॉसिबल हो जाता है। वहाँ पे आपके एम्प्लॉयज़ की जो टर्नओवर रेट है, यानी ऑर्गेनाइजेशन से जो एम्प्लॉयज़ हैं वो बहुत जल्दी जल्दी नौकरी छोड़ के जाने लगते हैं। तो अब हम जो नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे, इम्पोर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन। इम्पोर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन के नाम से भी क्वेश्चन आ सकता है, पूछा जा सकता है व्हाट आर द इम्पोर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन या नीड ऑफ कोऑर्डिनेशन। जब कभी भी हम किसी भी टॉपिक के इम्पोर्टेंस के बारे में या नीड के बारे में बात करते हैं, तो हमें ये देखना पड़ता है कि अगर कोऑर्डिनेशन है हमारी ऑर्गेनाइजेशन में, तो क्या बेनिफिट हमें मिल रहे हैं। अगर अगर ऑर्गेनाइजेशन में कोऑर्डिनेशन नहीं है, तो हमें उसके क्या नुकसान हो रहे हैं, यानी किसी भी कंपोनेंट के क्या फ़ायदे हैं, अगर वो नहीं होता तो उसके क्या नुकसान होते हैं हमें। तो फर्स्ट इसमें पॉइंट दिया गया है कि हमें और कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत क्यों है, ग्रोथ इन साइज। यानी जैसे जैसे ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ होगी, जैसे जैसे ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ होगी, तो उस कंडीशन में हमारी ऑर्गेनाइजेशन में वर्कर्स एंड डिपार्टमेंट लगातार बढ़ते चले जाएंगे। हमारे ऑर्गेनाइजेशन में वर्कर्स एंड डिपार्टमेंट लगातार बढ़ते चले जाएंगे।
तो उस केस में तो हमें कोऑर्डिनेशन की बहुत ज़रूरत है। छोटी ऑर्गेनाइजेशन स्मॉल एसएसआई हो सकती है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री हो सकती है, स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है जिसमें 2 या 3 वर्कर्स काम कर रहे हैं, तो वो आपस में बातचीत करके भी इंटेंशनली कोई एक फंक्शन ऐसा दिमाग में ना रखें कि हम कोऑर्डिनेशन प्ले कर रहे हैं, फिर भी उनके बीच में कोऑर्डिनेशन हो सकता है। लेकिन ऑर्गेनाइजेशन का साइज जैसे जैसे इंक्रीज़ करेगा, तो वैसे वैसे ऑर्गेनाइजेशन का क्या होगा कि ऑर्गेनाइजेशन को कोऑर्डिनेशन ज़रूर करना पड़ेगा। अगर ऑर्गेनाइजेशन कोऑर्डिनेशन नहीं करती है अपने डिपार्टमेंट और अपने एम्प्लॉयज़ के बीच में, तो वो लॉन्ग टर्म में ग्रोथ नहीं कर पाएगी, लॉन्ग टर्म में उसकी ग्रोथ को हार्म होगा। सेकंड पॉइंट है इसमें फंक्शनल डिफरेंशिएशन। क्योंकि जब ऑर्गेनाइजेशन बड़ी होती है तो डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन ऑर्गेनाइजेशन में प्ले किए जाते हैं, जिसकी वजह से सभी फंक्शंस के जो काम है, सभी फंक्शन का जो डायरेक्शन है वो अपने अकॉर्डिंग ना हो जाए। यानी सभी अपने अकॉर्डिंग तो बेस्ट काम कर रहे हों, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि फर्म के लिए वो नुकसानदायक हो। सभी अपना काम आइसोलेशन में ना करने लगे, सभी अपना काम जो है वो इस तरीके से ना करें कि हमारा डिपार्टमेंट है एक, हमें इसके लिए बेस्ट रिज़ल्ट देना है, ऐसा नहीं। हमें ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेस्ट रिज़ल्ट देना है, और वो बेस्ट रिज़ल्ट तभी दिया जा सकता है जब हमारे बीच में कोऑर्डिनेशन हो। यानी कि जब ऑर्गेनाइजेशन बड़ी होगी तो उसमें डिफरेंट फंक्शंस प्ले किए जाएंगे, और डिफरेंट फंक्शंस का आइसोलेशन में जाने का चांसेस ज़्यादा हैं। तो इससे बचने के लिए हमें कोऑर्डिनेशन करना पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट है स्पेशलाइजेशन। स्पेशलाइजेशन अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन में हाई डिग्री के स्पेशलाइजेशन के एम्प्लॉयज़ हैं, स्पेशलिस्ट हैं, एक्सपर्ट्स हैं, तो हो सकता है कि उनके मन में अपने लिए तो बहुत ज़्यादा बेस्ट डिसीज़न ले रहे हैं, अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेस्ट डिसीज़न ले रहे हैं, अपने डिपार्टमेंट के लिए बेस्ट डिसीज़न ले रहे हैं, लेकिन वो हो सकता है कि फर्म के लिए बेस्ट ना हो। डिपार्टमेंट के लिए बेस्ट कई बार फर्म के लिए वर्स्ट बन जाता है। तो ऐसी कंडीशन में जो हमारा रिजल्ट है ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ का, वो अचीव नहीं हो सकता, और इससे कन्फ्यूज़न एंड हैजार्ड सी कंडीशन ऑर्गेनाइजेशन में क्रिएट हो जाएगी। तो ऐसी स्थिति में, ऐसी सिचुएशन में हमारी ऑर्गेनाइजेशन में कोऑर्डिनेशन मस्ट है। यानी इम्पोर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन के बारे में हमने पढ़ा। जब हमारा ग्रोथ करेगा साइज ऑर्गेनाइजेशन का, तो हमें कोऑर्डिनेशन चाहिए। हमारी ऑर्गेनाइजेशन में फंक्शनल डिफरेंशिएशन होंगे तो हमें ऑर्गेनाइजेशन में कोऑर्डिनेशन चाहिए। हमारी ऑर्गेनाइजेशन में अगर एक्सपर्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, डिपार्टमेंट के हेड जो हैं वो बहुत ज़्यादा हाईली क्वालिफाइड हैं, तो वो अपने अकॉर्डिंग बेस्ट डिसीजन डिपार्टमेंट के लिए ले सकते हैं, लेकिन वो फर्म के लिए वर्स्ट हो सकता है। तो कोऑर्डिनेशन ज़रूरी है। तो होप सो आपको वीडियो जितना भी मैंने टॉपिक पढ़ाया सारा समझ में आ गया होगा। आज की वीडियो में मैंने आपको बताया अभी तक, इसमें डेफिनेशन ऑफ कोऑर्डिनेशन, देन उसके बाद फीचर्स ऑफ कोऑर्डिनेशन, 6 फीचर्स हमने देखे, कोऑर्डिनेशन का डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन दिखाया, एंड इम्पॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन। अब लास्ट में हम इससे जुड़ी हुई एक केस स्टडी करेंगे। जो टॉपिक हमने अभी तक पढ़ा है इससे जुड़ी हुई एक केस स्टडी करेंगे, और इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। द मैनेजमेंट ऑफ अमेरा लिमिटेड strongly believe that member of the organization should work toward the fulfilled the common organizational goal। यानी कोई ऑर्गेनाइजेशन है अमेरा लिमिटेड, उसको ये बिलीव है, वो उसका ये विश्वास है कि उसकी सारी ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी मेंबर्स हैं उनका सबका जो ध्यान होना चाहिए, जो बिलीफ होनी चाहिए, वो कॉमन ऑर्गेनाइजेशनल गोल की तरफ होनी चाहिए, जिसको पूरा करने के लिए दिस रिक्वायर्स टीम वर्क एंड इंटीग्रेशन ऑफ डिपार्टमेंट स्पेशलिस्ट। जिसको पूरा करने के लिए उनको सबके इंडिविजुअल एफर्ट्स चाहिए, और सभी के एफर्ट्स जो हों में हो। दिस इज बिकॉज ऑल द इंडिविजुअल एंड डिपार्टमेंट डिपेंड ऑन ईच अदर फॉर इंफॉर्मेशन एंड रिसोर्सेज टू परफॉर्म देयर रेस्पेक्टिव एक्टिविटीज़। ये इसलिए है क्योंकि सारे डिपार्टमेंट एक दूसरे पे कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से निर्भर करते हैं और एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं। मैनेजर नीड टू रिकनसाइल डिफरेंस इन अप्रोच, टाइमिंग, एफर्ट्स एंड इंटरेस्ट। मैनेजर को चाहिए कि वो सभी के अप्रोचेस को, टाइमिंग को, एफर्ट्स को और इंटरेस्ट को सबको एक साथ लेके आए, एक साथ जोड़े। एट द सेम टाइम इट शुड एनेबल ऑल इट्स मेंबर टू ग्रो एंड डेवलप।
उसी टाइम पे उसी टाइम पे वो सारे के सारे ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स को ग्रो भी करना चाहता है और उनको डेवलप भी करना चाहता है। दस देयर इज़ नीड अ हार्मोनाइज इंडिविजुअल गोल एंड ऑर्गेनाइजेशनल गोल। तो वो ये प्रयास करता है कि हमारे इंडिविजुअल गोल यानी एम्प्लॉयज़ के गोल भी अचीव हों और ऑर्गेनाइजेशन के गोल भी अचीव हों। तो ये सारी केस स्टडी पढ़ने के बाद उन्होंने 2 क्वेश्चन पूछे हुए हैं आपको। स्टेट द कंसेप्ट मैनेजमेंट डिस्कस्ड अबव, यानी कि क्या आपका यहाँ पे कौन सा कंसेप्ट डिस्कस किया है और इस कंसेप्ट के बारे में जो अबव पैराग्राफ में पहले आपको कंसेप्ट पहचानना है, फिर जो कंसेप्ट आया उसके बारे में आपको उसके फीचर्स लिखने हैं। तो जो आपको मैंने आज की वीडियो में पढ़ाया ये क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है, डायरेक्टली आप इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपके सारे टॉपिक्स क्लियर हो गए होंगे इसमें। अब इसमें एक वीडियो अभी मुझे और बनानी पड़ेगी जिसमें हम एक लास्ट टॉपिक करेंगे जिसका नाम है कोऑर्डिनेशन एसेंस ऑफ मैनेजमेंट। देन उसके बाद हम अपनी 12th क्लास बिजनेस स्टडीज़ का सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे और फिर धीरे धीरे ऐसे सारे चैप्टर्स को आगे बढ़ते रहेंगे। तो आपको वीडियो समझ में आई होगी। तो आपके लिए लास्ट में एक मैसेज है, थैंक यू एंड स्टे होम स्टे सेफ। पढ़ते रहिए, खुश रहिए, घर पे रहिए।